हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तु लिटररी लव, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो का भी मिस ना करें, साथ ही अब आप हमें फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते हैं फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे फेमस पोईट गुरुदेव रबिनरणाट टेगोर की एक पोयम के बारे में, जिसका नाम है When My Play Was With Thee ये पोयम उनकी कलेक्शन गीतांजली में 1910 में पब्लिश की गई थी, इसे सॉंग 97 के नाम से भी जाना जाता है फ्रेंड्स अस पोयम में पोईट गौड के बारे में हमें बताते हैं कि गौड उनके फ्रेंड हुआ करते थे और उनके साथ खेला करते थे और जंगलों में दोडा करते थे और तब poet ने कभी भी ये जानने की कोशिश नहीं की कि वो कौन है उन्होंने हमेशा God को अपना best friend माना है लेकिन फिर अचानक से जब वो बड़े हो गए और उनके बीच के games खत्म हो गए तब उन्हें पता चला कि जिनके साथ वो खेला करता था वो God है और पूरी दुनिया उनकी पूजा करती है Friends, रविंद्रनाट टेगोर का जन्म हुआ था 7th में 1861 में और उनकी death हुई थी 7th August 1941 में उन्हें बहुत सारे नामों से बुलाया भी जाता है जैसे The Bard of Bengal और Guru Dev साथ ही वो एक poet, musician और artist भी थे और अपनी वर्द गीतांजली के लिए उन्हें 1913 में Nobel Prize in Literature भी मिला था और ये अवर्ड पाने वाले वो पहले non-European थे तो चलिए Friends, अब पोयम पर आते हैं और इसे line by line रीट कर समझने की कोशिश करते हैं When my play was with thee यहाँ दी का मतलब है you और ये किसके लिए यूज हुआ है तो God के लिए ये एक Old English word है God के लिए यूज हुआ है पोयट कहते हैं कि जब मेरा खेल आपके साथ हुआ करता था यानि मैं आपके साथ खेलता था I never questioned who thou worked Friends, thou का मतलब होता है you तो यहाँ पोयट कहते हैं कि जब मैं आपके साथ खेलता था तो मैंने कभी ये सवाल नहीं किया कि आप कौन है मैंने ये जानने की कोशिश नहीं की कि मैं जिसके साथ खेल रहा हूं वो कौन है मुझे तो आप बस मेरे दोस लगते थे I knew nor shyness nor fear यानि मैं नहीं शर्म जानता था और नहीं डर मुझे ये दोनों ही चीज़े समझ में नहीं आती थी मैं बिलकुल इनोसेंट था My life was boisterous Friends, boisterous का मतलब होता है जोशीला या जिसमें शोर शराबा हो तो poet कहते हैं कि मेरी जिन्दगी जो थी वो जोश से भरी हुई थी और मैं नहीं कभी शर्माता था और नहीं मुझे किसी बात का डर था In the early morning, thou wouldst call me from my sleep Like my own comrade Comrade का मतलब होता है friend, दोस्त तो poet कहते हैं कि हर सुबह, morning में बिलकुल early तुम मुझे जगाते थे मेरी नीन से, बिलकुल मेरे friend की तरह मानो कि तुम मेरे friend हो, इसलिए तुम मुझे जगाया करते थे And lead me running from glade to glade और मुझे अपने साथ दोडने ले चलते थे जंगल के एक रास्ते से दूसरे रास्ते तक यानि सुबह होते ही मैं और आप, हम दोनों खेलना शुरू कर देते थे जंगलों में और हम बिलकुल पक के दोस्त थे On those days I never cared to know the meanings of songs thou sangest to me यानि उन दिनों में जब मैं आपके साथ खेला करता था तो मैंने कभी भी आपके गाने का मतलब जानने का नहीं सोचा वो गाना जो आप मेरे लिए गाया करते थे उसका meaning क्या है ये मैंने कभी जानने की कोशिश नहीं की Only my voice took up the tunes यानि बस मेरी आवाज ने उस गाने के धुन को पकर लिया Words को तो मैंने नहीं जाना उनकी meaning को नहीं जाना मगर जो उसका tune था वो मुझे याद हो गया And my heart danced in their cadence और मेरा दिल उस गाने के cadence में यानि जो उस गाने की ले थी उसमें dance करने लगा जूमने लगा इतना मधूर आपका गाना था लेकिन मैंने उसका meaning नहीं जाना बस उसकी धुन और उसकी ले को पकड़ लिया और उसी पर जूमता रहा Now when the play time is over यानि अब जब हमारा खेलने का समय खत्म हो चुका है अब हमने अपना खेलना बंद कर दिया है What is this sudden sight that has come upon me? तो ये अचानक से मेरे सामने ये क्या द्रिश्य है? यानि मैं ये अचानक से क्या देख रहा हूं अपने सामने? The world with eyes bent upon thy feet stands in awe with all its silent stars यानि पूरी दुनिया आपके सामने सिर्ज जुकाए खड़ी है उनकी आँखे आपके पैरो पर है और वो सभी wonder कर रहे हैं सोच रहे हैं आपके बारे में बिलकुल उन तारों की तरत चुप होकर यानि इतनी आसानी से आप मेरे साथ खेला करते थे दिखाया गया है जिनके सामने पूरी दुनिया अपनी सिर्ज खुकाती है जो सबसे ज़्यादा powerful है omnipresent है, omniscient है पोयम में यही बताया गया है कि कितना भी भगवान के पास ताकत हो, कितने भी वो powerful हो वो खुद को बहुत great नहीं मानते हैं अगर आपको एक friend की जरुरत है तो वो आपके लिए एक friend तक बनने को तयार है तो friends यह थी रबिंदरनाट टेगोर की पोयम Song 97